चलो गाइस, मैं होशियार है। और क्या आपको आपकी स्क्रीन के सामने जो दिख रही है ये वाली आदत है या फिर नहीं? मेरे को तो है और आप में से 90% लोगों को ये आदत होगी। आपको क्या लगता है, उंगली चटकाना सही है या गलत? आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहले हमें ये जानने के लिए देखना होगा कि ये उंगलियां क्यों चटकती हैं और उनमें से आवाज़ कहाँ से क्रिएट होती है। गाइस, ये समझने के लिए हमें थोड़ी सी जॉइंट्स की एनाटॉमी पढ़नी होगी। तो देखिए, ये जो आपने स्क्रीन के सामने दिख रहे हैं ये हैं साइनोवियल जॉइंट्स। ये वो जॉइंट्स होते हैं जो हमारी बॉडी में मूव कर सकते हैं, यानी हिल सकते हैं। और हम जैसे हमारी एल्बो में हो गया, हमारे नी में हो गया और हमारी फिंगर्स में भी होता है। और इन्हें साइनेबल जॉइंट्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि देखिए, मैं जैसा आपकी स्क्रीन के सामने दिखा रहा हूँ, ये दो बोन्स हैं ऊपर और नीचे, और बीच में साइनेबल फ्लूइड है और उसके चारों तरफ कैप्सूल्स लगे हुए हैं। ये जो साइनेबल फ्लूइड है इसके बीच में कुछ गैसेस के बबल्स भी बन जाते हैं, जैसे ऑक्सीजन का बबल, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड। जब हम इन्हें मोड़ते हैं तो वो बबल्स फूट जाते हैं, यानी क्रैक हो जाते हैं। तो हमें ऐसे क्रैकिंग की आवाज़ आती है जब हम अपनी उंगलियों को चटकाते हैं। क्या आपको ये फैक्ट पहले से पता था? मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और जिस बात को जानने के लिए आप इस वीडियो पर आए हो कि उंगलियां चटकाना यानी नकल्स पॉपिंग, फिंगर पॉपिंग जिसे हम कहते हैं, या फिर क्रैकिंग द नकल्स भी कहते हैं, वो सही है या नहीं, यानी उंगलियां चटकाना सही है या फिर नहीं। देखिए गाइस, जैसा कि मैंने आपको बताया कि नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के बबल्स बन जाते हैं गैस के जब उन्हें फोड़ते हैं, यानी उंगलियों को ढीला करते हैं, मोड़ देते हैं, तो वो फूट जाते हैं, यानी क्रैक हो जाते हैं और उन्हें ऐसी आवाज़ आती है। हम उन्हें कंटिन्यूसली इंस्टेंटली चटका नहीं पाते, यानी क्रैक नहीं कर पाते लगातार। वो एक बार चटकने के बाद, यानी क्रैक होने के बाद, वो कुछ टाइम लेते हैं दोबारा बनने के लिए। वो टाइम ड्यूरेशन हो सकता है 15 to 20 मिनट्स, यानी 15 से 20 मिनट के बीच में वो बन जाते हैं। आप 15 से 20 मिनट के बीच में आप अपनी फिंगर को, यानी बबल गैस के बबल्स को मतलब फिर से दोबारा क्रैक कर सकते हैं। देखिए, आगे ये सही भी है अगर हम कभी कभी पटकाते हैं तो, यानी कभी कभी क्रैक करते हैं तो इन्हें। और अगर हम कंटिन्यूसली 15 मिनट में बन रहे हैं, हम लगातार क्रैक कर रहे हैं, हर बार जैसे वो बबल बन रहा है हम उसे क्रैक कर रहे हैं, 10-15 मिनट में हम मतलब क्रैक करते ही रहते हैं उसे, तो ये बहुत बुरा है आपकी हेल्थ के लिए। इससे आपकी फिंगर पे कुछ इश्यूज हो सकते हैं। तो इसलिए आप क्रैक कर सकते हैं बट कंटिन्यूसली नहीं करना। आप कभी कभी क्रैक कर सकते हैं। गाइस, अगर फैक्ट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर लेना। गाइस, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।